Hello everyone. So in the last class, we have started with the specific heat of solids. In the specific heat of solids, the first thing that we did was the Dulong and Pettit law. In Dulong and Pettit law, what we saw that the specific heat, or you can say the heat capacity of the solids, it comes out to be a constant, which is 3 into R, where R is the gas constant. Now, this value of specific heat or heat capacity fails at low temperatures. We have seen that as the temperature tends to zero, then the specific heat should follow the T cube law for insulators and T law for metals. That means it should go to zero as T tends to zero. But what we saw in Dulong-Pettit law, we saw that the specific heat or heat capacity, it is a constant at all temperatures, which is actually not true for all the solids. So the Dulong and Pettit law fails to explain the decrease of specific heat at low temperatures as observed for all solids. So to overcome this discrepancy, a new law was given by Einstein in 1911, in which he used the quantum theory instead of the classical theory. So Dulong and Pettit law is the classical model, while the Einstein theory of lattice specific heat of solids is basically the quantum model. So now we'll see that how the discrepancy which was arised because of the Dulong and Pettit law, how it was resolved using the Einstein theory of lattice specific heat of solids. So now we'll start with this. Now in the classical explanation of specific heat, what was considered ki hamara jo solid hai, it consists of large number of solids aur har ek solid large number of atoms aur har ek atom jo hai, it is vibrating simple harmonically and this motion is the independent motion. Dulong Pettit में हमने क्या लिया था? हमने लिया था कि हमारे पास जो सॉलिड है उसके अंदर बहुत सारे एटम्स हैं, सारे एटम्स जो हैं, they are vibrating simple harmonically. That means they are acting as three-dimensional simple harmonic oscillators. और ये जो एटम्स हैं, इनका जो वाइब्रेशन है वो इंडिपेंडेंट है, एक का मोशन दूसरे के मोशन को इफेक्ट नहीं करेगा. And the energies that we took, that are the continuous energies. और जो ये atoms हैं which are vibrating, ये जो three dimensional simple harmonic oscillators हैं, they can have the continuous energies from zero to infinity. ये हमने लिया था classical model में, Dulong Pettit model में. पर ये जो theory थी ये explain नहीं कर पाई, ये experimental fact कि जो हीट कैपेसिटी है सारे सॉलिड्स की, इट अप्रोचेस जीरो एट लो टेम्परेचर्स. ड्यूलॉन्ग पेटिट के हिसाब से जो हीट कैपेसिटी है वो टेम्परेचर इंडिपेंडेंट आई थी और कांस्टेंट आई थी, इक्वल टू 3 R. बट एक्सपेरिमेंटली व्हाट वाज सीन, एक्सपेरिमेंटली ये देखा गया जो हीट कैपेसिटी है इट बेसिकली अप्रोचेस जीरो एज टी टेंड्स टू जीरो. Now, इस डिस्क्रिपेंसी को, दिस टेम्परेचर डिपेंडेंसी जो है, इसको देखने के लिए आइंस्टीन ने एक नई थ्योरी दी थी इन 1911. आइंस्टीन ने जो एजम्पशंस लिए थे, दे आर स्लाइटली डिफरेंट फ्रॉम द एजम्पशंस टेकन बाय ड्यूलॉन्ग एंड पेटिट. क्या एजम्पशन था? ये एजम्पशन तो क्लासिकल थ्योरी वाला ही था कि सॉलिड्स के अंदर जितने भी एटम्स हैं, दे आर कंसीडर्ड एज इंडिपेंडेंट हार्मोनिक ऑसिलेटर्स. उनका जो मोशन है वो सिंपल हार्मोनिक मोशन है और ये जो मोशंस हैं ये इंडिपेंडेंट है, एक का मोशन दूसरे के मोशन को इफेक्ट नहीं करेगा. ये एक अजम्पशन आइंस्टीन ने लिया था. एग्जाम में जब ये डेरिवेशन आता है, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट फ्रॉम एन एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू, एग्जाम में अगर ये डेरिवेशन आता है तो ये अजम्पशंस जो है ये लिखने जरूरी है. ये assumptions अगर नहीं लिखोगे तो full marks नहीं मिलेंगे. The first assumption तो classical theory वाला ही था, सारे atoms जो हैं they are vibrating simple harmonically and these motions are independent motions. Second assumption क्या था
कि जो हर एक ऑसिलेटर है उसकी सेम नेचुरल फ्रीक्वेंसी है विच इज डिनोटेड बाय न्यू. सेम फ्रीक्वेंसी क्यों ली है? बिकॉज ऑफ देयर एज्यूम्ड आइडेंटिकल सराउंडिंग्स. ये एज्यूम किया गया था कि जितने भी एटम्स हैं जो हार्मोनिकली सिंपल हार्मोनिकली मूव कर रहे हैं उन सबके सराउंडिंग्स आइडेंटिकल है, तो सबके जो वाइब्रेशंस है वो भी एट सेम फ्रीक्वेंसी होंगे. लेट दैट फ्रीक्वेंसी इज न्यू. ठीक है. थर्ड एजम्पशन क्या था कि सॉलिड जो है इट इज कंसिस्टिंग ऑफ कैपिटल एन नंबर ऑफ एटम्स विच इज इक्वल टू 3n1 डायमेंशनल हार्मोनिक ऑसिलेटर्स. तो फर्स्ट और थर्ड एजम्पशन जो है वो क्लासिकल थ्योरी वाला ही है कि हमारे पास एक सॉलिड के अंदर टोटल कैपिटल एन नंबर ऑफ एटम्स है, हर एक एटम जो है उसका 3 डायमेंशनल सिंपल हार्मोनिक मोशन है. तो वी कैन से वी हैव 3n1 डायमेंशनल हार्मोनिक ऑसिलेटर्स और वी कैन हैव कैपिटल एन 3 डायमेंशनल हार्मोनिक ऑसिलेटर्स. सो वी कैन से दैट वी हैव 3n1 डायमेंशनल हार्मोनिक ऑसिलेटर्स. जो डायमेंशंस का 3 था वो हमने इसमें अकोमोडेट कर दिया. ठीक है. अब डिफरेंस क्या है कि जो ऑसिलेटर्स है उसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो न्यू है. अगर फ्रीक्वेंसी न्यू है तो दैट मींस एनर्जी क्या होगी इन टर्म्स ऑफ न्यू. हमें पता है एनर्जी क्या होती है, इज इक्वल टू एनएच न्यू. और हमने जब हमने क्वांटम मैकेनिक्स में जब डेरिवेशन किया था हार्मोनिक ऑसिलेटर का, लीनियर हार्मोनिक ऑसिलेटर का, जो हमने सबसे लास्ट टॉपिक किया था क्वांटम मैकेनिक्स में, उसमें हमने देखा था जो एनर्जी होती है सिंपल हार्मोनिक ऑसिलेटर की वो क्या होती है, एन प्लस हाफ एच कट ओमेगा, वेयर एन इज गोइंग फ्रॉम 0, 1, 2 एंड सो ऑन. ये फॉर्मूला हम लोग ऑलरेडी डिराइव कर चुके थे. यहाँ पर इस फॉर्मूले को हम डायरेक्टली यूज करेंगे. ठीक है. एन प्लस हाफ एच कट ओमेगा भी लिख सकते हैं. एच कट को आई कैन राइट एज एच अपॉन 2 पाई, ओमेगा को आई कैन राइट एज 2 पाई न्यू. तो ये हमारा बन जाएगा एन प्लस हाफ इंटू एच न्यू. सो ई एन इज एन प्लस हाफ इंटू एच न्यू इक्वल टू एन प्लस हाफ इंटू एच कट ओमेगा. ठीक है. ये एनर्जी है एक हार्मोनिक ऑसिलेटर की इन वन डायमेंशन, जो ऑलरेडी हमने डेरिवेशन किया है क्वांटम मैकेनिक्स में. और जो हमारे ऑसिलेटर्स हैं, दे आर ऑसिलेटिंग विद द नेचुरल फ्रीक्वेंसी न्यू. दैट मींस जो एनर्जी है ऑसिलेटर्स की दैट इज नॉट कंटीन्यूअस, इट इज डिस्क्रीट. ठीक है. तो ये जो सेकंड और फोर्थ अजम्पशंस हैं आइंस्टीन थ्योरी में, ये डिफरेंट है क्लासिकल थ्योरी से. ये डिफरेंस क्यों आया? क्योंकि अब हम जो मोशन है उसको क्लासिकल नहीं क्वांटम मोशन ले रहे हैं. तो जितने भी हार्मोनिक ऑसिलेटर्स हैं या जितने भी वाइब्रेटिंग एटम्स हैं उनकी जो एनर्जीज हैं अब वो कंटिन्यूस नहीं होंगी, अब जो एनर्जीज हैं वो डिस्क्रीट होंगी. लेट दैट एनर्जी बी अकॉर्डिंग टू प्लैंक्स हाइपोथेसिस इज इक्वल टू एन एच न्यू. फिर एन इज द क्वांटम नंबर मूविंग फ्रॉम 0, 1, 2 एंड सो ऑन. तो एन एच न्यू को जो है आई कैन राइट एज एच को आई If I multiply and divide by 2 pi in equation 5.8, in this equation, if I multiply and divide by 2 pi, I get energy is equal to n h cut omega, where h cut is h upon 2 pi and omega is 2 pi into nu. So nu is the linear frequency, omega is the angular frequency. So omega is the angular frequency and h cut is h upon 2 pi. But हम ऑलरेडी जो है ये देख चुकी है कि एनर्जी जो है एन एच कट ओमेगा नहीं होती, एन प्लस हाफ एच कट ओमेगा होती है. तो अब हम जो एनर्जी लेंगे वो एन प्लस हाफ एच कट ओमेगा लेंगे इसके डेरिवेशन में. ठीक है. और ये एन प्लस हाफ एच कट ओमेगा में ये एक्स्ट्रा टर्म आ रही है हाफ एच कट ओमेगा. देखो 5.9 और 5.10 में कितना डिफरेंस है. ये एन एच कट ओमेगा है, ये एन एच कट ओमेगा प्लस हाफ एच कट ओमेगा है. ये जो हाफ एच कट ओमेगा है हमारा, दिस इज द 0 पॉइंट एनर्जी ऑफ हार्मोनिक ऑसिलेटर. ये ऑलरेडी तुम लोग क्वांटम मैकेनिक्स में देख चुके हो. हाफ एच कट ओमेगा जो है इसको हम बोलते हैं 0 पॉइंट एनर्जी.
देखो अगर यहाँ पे मैं एन को जीरो ले लेती हूँ तो एनर्जी मेरी जीरो हो गई, ठीक है। बट क्वांटम मैकेनिकली जो पार्टिकल है हमने देखा है उसकी ग्राउंड स्टेट एनर्जी जीरो नहीं होती, कुछ एनर्जी जो है ग्राउंड स्टेट पे भी होती है, मतलब ग्राउंड स्टेट पे भी पार्टिकल रेस्ट पे नहीं होते, कुछ मोशन जो है पार्टिकल का होता है। इस चीज को ओवरकम किया था बाय द फैक्टर हाफ एच कट ओमेगा। क्वांटम मैकेनिक्स में हमने इसका पूरा डेरिवेशन किया है कि ये हाफ एच कट ओमेगा टर्म जो है कैसे आई है। तो ये टर्म जो है ये क्या रिप्रेजेंट कर रही है, ये टर्म ये रिप्रेजेंट कर रही है कि ग्राउंड स्टेट पे भी, दैट मींस जब एन हमारा जीरो है तब जो हमारा हार्मोनिक ऑसिलेटर है उसकी एनर्जी हाफ एच कट ओमेगा है, नॉन जीरो है। मतलब ग्राउंड स्टेट पे भी जो हमारे एटम्स है वो वाइब्रेट करेंगे, वो रेस्ट पे या स्टेशनरी नहीं होंगे, ठीक है। सो वी यूज दिस टर्म विच टेक्स इनटू अकाउंट द टर्म हाफ एच कट ओमेगा फॉर द टेम्परेचर इंडिपेंडेंट जीरो पॉइंट एनर्जी कॉन्ट्रीब्यूशन टू द इंटरनल एनर्जी। सो ये जो हमारा जो टर्म है हाफ एच कट ओमेगा इज जस्ट शिफ्ट्स ऑल द एनर्जी लेवल्स बाय द कांस्टेंट अमाउंट हाफ एच कट ओमेगा। हमारे पास जो डिफरेंट एनर्जी लेवल्स है एट एन इज इक्वल टू जीरो, एन इज इक्वल टू वन, एन इज इक्वल टू टू, एन इज इक्वल टू थ्री पे एनर्जीज वही रहेंगी, अब बस वो शिफ्ट हो जाएंगी सारी की सारी ऊपर की तरफ बाय कॉन्स्टेंट अमाउंट हाफ एच कट ओमेगा। हर एक एनर्जी लेवल की जो एनर्जी है उसमें अब ये एक्स्ट्रा टर्म जो है वो एड हो गई, एंड दिस इज द जीरो पॉइंट एनर्जी ऑफ द हार्मोनिक ऑसिलेटर विच बेसिकली रिप्रेजेंट्स द ग्राउंड स्टेट एनर्जी ऑफ द हार्मोनिक ऑसिलेटर। दैट मीन्स जब हमारा जीरो टेम्परेचर है और पार्टिकल जो है वो ग्राउंड स्टेट पे है, जब एन हमारा जीरो है, स्टिल देयर इज सम वाइब्रेशन इन द एटम्स, पार्टिकल्स और द एटम्स दे आर नॉट स्टेशनरी। तो ये हमें एनर्जी मिल गई एक हार्मोनिक ऑसिलेटर की, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब हम लगाएंगे मैक्सवेल बोल्ट्जमैन डिस्ट्रीब्यूशन लॉ। इसको लिखना जरूरी है कि यहाँ पर भी जो है मैक्सवेल बोल्ट्जमैन डिस्ट्रीब्यूशन लॉ जो है वो स्टिल एप्लीकेबल होगा, जैसे ड्यूलॉन्ग पैटिट में हमने लिया था, ठीक है। और ये क्यों वैलिड होगा, बिकॉज एनी नंबर ऑफ दीज एटम्स दे मे बी इन द सेम एनर्जी स्टेट ऑफ द सिस्टम। एक एनर्जी स्टेट पे हम जो हमारे ए सिंगल एनर्जी स्टेट जो है इट कैन ऑक्यूपाई एनी नंबर ऑफ एटम्स। इसका मतलब जो एनर्जी डिस्ट्रीब्यूशन है वो स्टिल ओबे करेगा मैक्सवेल बोल्ट्जमैन लॉ को, ठीक है। तो ये पांच एजम्पशंस हैं, ठीक है, दिस इज द फिफ्थ एजम्पशन। तो ये पांच एजम्पशंस लेके आइंस्टीन ने डेरिवेशन किया था। फर्स्ट एजम्पशन है एटम्स जो है वो सिंपल हार्मोनिकली मूव करेंगे और ये मोशन इंडिपेंडेंट होगा। सेकेंड एजम्पशन है कि जो हर एक ऑसिलेटर है इट इज ऑसिलेटिंग विद नेचुरल फ्रिक्वेंसी न्यू। थर्ड एजम्पशन है वी हैव इन टोटल थ्री एंड वन डायमेंशनल हार्मोनिक ऑसिलेटर्स। फोर्थ एजम्पशन है कि जो ऑसिलेटर्स है इनकी एनर्जी कंटिन्यूअस नहीं डिस्क्रीट होगी, एंड दैट डिस्क्रीट एनर्जी इज एन एच न्यू वेयर एन इज गोइंग फ्रॉम जीरो वन टू एंड सो ऑन। इट कैन ऑल्सो बी रिटन एज एन एच कट ओमेगा। देन वी कैन यूज दिस वेव मैकेनिकल रिजल्ट दैट एनर्जी इज एन प्लस हाफ एच कट ओमेगा, फिर हाफ एच कट ओमेगा इज सिंपली रिप्रेजेंटिंग दी जीरो पॉइंट एनर्जी कॉन्ट्रीब्यूशन टू दिस इंटरनल एनर्जी। सो इट गेट शिफ्ट ऑल द एनर्जी लेवल्स बाय द कॉन्स्टेंट अमाउंट हाफ एच कट ओमेगा। उसके बाद यू हैव टू राइट द फिफ्थ एजम्पशन दैट एनी नंबर ऑफ दीज एटम्स मे बी इन द सेम एनर्जी स्टेट ऑफ द सिस्टम। सो मैक्सवेल बोल्ट्जमैन डिस्ट्रीब्यूशन लॉ इज स्टिल एप्लीकेबल इन दिस क्वांटम मॉडल। बस डिफरेंस क्या आएगा कि एनर्जी जो है वो क्वांटाइज्ड है, डिसकंटिन्यूअस है, एनर्जी कंटिन्यूअस नहीं है। देखो यहीं पर ही मैं दिखाती हूँ ऊपर, जो हमारा डीबाय थ्योरी जब हमने डेरिवेशन किया था तो हमने ये एक्सप्रेशन ली थी मैक्सवेल बोल्ट्जमैन डिस्ट्रीब्यूशन लॉ की। हम ऑलरेडी ये पढ़ चुके हैं इंटीग्रेशन क्या होता है, बेसिकली समेशन होता है। छोटे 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 रीजन को जब हम सम अप कर देते हैं तो हम उनको इंटीग्रेशन से रिप्लेस कर देते हैं इफ द वैल्यूज आर कंटिन्यूस। अगर कंटिन्यूस है तो हमने इंटीग्रेशन ले लिया फ्रॉम जीरो टू इंफिनिटी। अब हमारा क्या है, अब एनर्जी जो है कंटिन्यूस नहीं है, डिसकंटिन्यूस है, एनर्जी जो है डिस्क्रीट है। तो इंटीग्रेशन की बजाय जो है अब हम समेशन लेंगे और वैल्यूज कहाँ तक वेरी करेंगी, एनर्जी क्या है एन प्लस हाफ एच कट ओमेगा
तो हम समेशन लेंगे और एनर्जीज जो है जो स्मॉल एन है नाउ दैट विल वेरी फ्रॉम जीरो टू इंफिनिटी फिर एन इज गोइंग जीरो वन टू थ्री एंड सो ऑन कंटिन्यूस वैल्यूज नहीं है क्वांटम नंबर्स हैं जीरो वन टू सो ऑन जीरो और वन के बीच में कोई वैल्यू नहीं है वन और टू के बीच में जो है वो भी कोई वैल्यू नहीं है तो वी आर यूजिंग द मैक्सवेल-बोल्ट्जमैन डिस्ट्रीब्यूशन लॉ बट इंस्टेड ऑफ इंटीग्रल वी आर नाउ कंसीडरिंग समेशन सिंस एनर्जी इज क्वांटाइज्ड एनर्जी इज डिस्क्रीट इट इज नॉट कंटिन्यूअस इट इज डिसकंटीन्यूअस तो एवरेज एनर्जी क्या होगी एक हार्मोनिक ऑसिलेटर की समेशन होगा इंटीग्रेशन की बजाय एन गोइंग फ्रॉम जीरो टू इंफिनिटी एप्सिलॉन एन ई रेज टू पावर माइनस एप्सिलॉन एन अपॉन के बी टी डिवाइडेड बाय समेशन ई रेज टू पावर माइनस एप्सिलॉन एन अपॉन के बी टी सेम एक्सप्रेशन है बस समेशन की जगह बस इंटीग्रेशन की जगह जो है अब समेशन है और इंटीग्रेशन भी हमारा जीरो टू इंफिनिटी जा रहा था यहाँ पर समेशन भी हमारा जीरो टू इंफिनिटी जाएगा बस एन की वैल्यू जो है वो डिसकंटिन्यूअस होगी जीरो वन टू थ्री फोर सो ऑन अप टू इंफिनिटी नाउ अब हमें क्या करना है अब हमें ये वैल्यू निकालनी है अगर हमसे ये वैल्यू निकल गई तो हमें एनर्जी मिल गई एवरेज एनर्जी मिल गई एक हार्मोनिक ऑसिलेटर की फिर हम एवरेज एनर्जी निकाल सकते हैं टोटल थ्री एन वन डायमेंशनल हार्मोनिक ऑसिलेटर्स की एवरेज एनर्जी अगर हमें मिल गई तो हम हीट कैपेसिटी निकाल सकते हैं बाय यूजिंग द फॉर्मूला डेली अपॉन डेल्टी एट कॉन्स्टेंट वॉल्यूम तो अब नाउ सब्स्टिट्यूट दिस वैल्यू ऑफ एप्सिलॉन एन विच इज एन प्लस हाफ एच कट ओमेगा तो सब्स्टिट्यूट द वैल्यू हेयर हेयर एंड हेयर वी हैव थ्री एप्सिलॉन्स इन द इक्वेशन 5.11 तो नाउ दिस बिकम्स summation n going from 0 to infinity n plus half h cut omega e raised to power minus n plus half h cut omega upon kbt divided by summation e raised to power minus n plus half h cut omega upon kbt. Now numerator mein this h cut omega jo hai it is constant isme koi n ka part nahi hai so it can be taken out of the summation. Summation mein humare paas reh gaya n plus half into this exponential divided by This term. अब हमें इस समेशन को सॉल्व करना है इस समेशन को सॉल्व करने के लिए लेट्स से x इज इक्वल टू माइनस एच कट ओमेगा अपॉन के बी टी देखो एच कट कॉन्स्टेंट है ओमेगा कॉन्स्टेंट है के बी कॉन्स्टेंट है और हम ये किसी एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पे कर रहे हैं इसमें कहीं पर भी एन की टर्म नहीं है तो बार बार एच कट ओमेगा अपॉन के बी टी लिखने से अच्छा है हम इसे एक सिंगल क्वांटिटी से रिप्रेजेंट कर देते हैं ताकि हमें इतनी बड़ी टर्म बार बार आगे डेरिवेशन में रिपीट ना करनी पड़े तो वी आर जस्ट पुटिंग एक्स इज इक्वल टू माइनस एच कट ओमेगा अपॉन के बी टी तो न्यूमरेटर क्या हो जाएगा एच कट ओमेगा एज इट इज समेशन में एन प्लस हाफ एज इट इज एक्सपोनेंशियल में हो जाएगा एच कट ओमेगा अपॉन के बी टी इंटू दिस माइनस साइन इसको हम x से रिप्लेस करेंगे तो यहाँ पे प्लस आएगा इसको करेक्ट कर लो सब अपनी बुक में ये हो गया समेशन n प्लस हाफ e रेज टू पावर n प्लस हाफ इंटू x डिवाइडेड बाय समेशन e रेज टू पावर n प्लस हाफ इंटू x वेयर n इज गोइंग फ्रॉम जीरो टू इंफिनिटी वी हैव सिंपली सब्स्टिट्यूटेड x इज इक्वल टू माइनस h कट ओमेगा अपॉन के बी टी Now open this summation. Substitute n is equal to 0. It will become half e raised to power x upon 2 plus n is equal to 1. It becomes 3 by 2 e raised to power 3x upon 2 plus 5 upon 2 e raised to power 5x upon 2 plus so on up to infinity. Similarly, in the denominator, if we put the values of n as 0, 1, 2, 3 and so on, we get e raised to power x upon 2 plus e raised to power 3x upon 2 plus e raised to power 5x upon 2 plus so on up to infinity. Now h cut omega ko humne as it is likha. Ab jo ye term hai, ye jo hamari puri term aayi hai, isko I can write as d upon dx log of the denominator. ऐसे हम क्यों लिख सकते हैं देखो जब हम इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे लॉग का डिफरेंशिएशन क्या होता है वन अपॉन एक्स तो इसका डिफरेंशिएशन क्या होगा वन अपॉन ई रेज टू पावर
x upon 2 plus e raised to power 3x upon 2 plus e raised to power 5x upon 2 plus so on. फिर इसका differentiation करोगे, e raised to power x upon 2 का differentiation क्या होगा, half e raised to power x upon 2 plus 3 upon 2 e raised to power 3x upon 2 plus 5 upon 2 e raised to power 5x upon 2 plus so on. तो हमारे पास जो ये term है जो मैंने रेक्टेंगुलर ब्रैकेट में लिखी है, इस टर्म को आई कैन राइट एज डी अपॉन डी एक्स लॉग ऑफ द डिनोमिनेटर, लॉग ऑफ दिस डिनोमिनेटर. ठीक है, बिकॉज लॉग का डिफरेंशिएशन होता है वन अपॉन एक्स, फिर जो एक्स है उसका भी हम डिफरेंशिएशन करेंगे. अगर डिफरेंशिएशन आती है तो ये स्टेप बिल्कुल क्लियर होना चाहिए. खुद ही देखो, इसको अगर डिफरेंशिएट करते हो तो तुम्हारे पास यही टर्म आएगी. नाउ अब नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, नेक्स्ट स्टेप होगा ये जो हमारे पास ब्रैकेटेड टर्म है इसमें से e raised to power x upon 2 को कॉमन ले लो. तो d upon dx ब्रैकेट में log e raised to power x upon 2 को मैंने कॉमन ले लिया तो मेरे पास ब्रैकेट में बचा 1, ये सब एक ब्रैकेट में है. ठीक है, तो ब्रैकेट में मेरे पास बचा 1 प्लस e raised to power x प्लस e raised to power 2x प्लस so on. ठीक है, नाउ दिस इज log a into b. log a into b को I can write as log a plus log b. अगर ये मेरा a है ये मेरा b है, log a into b is equal to log a plus log b. उस property का हम यहाँ use करेंगे. तो हमारे पास average energy हो गई h cut omega into d upon dx, bracket में हो गया log e raised to power x upon 2 plus log bracket में 1 plus e raised to power x plus e raised to power 2x plus so on. ठीक है, सिंपली log a into b को लिखा है log a plus log b. नाउ अब हमें क्या करना है, नाउ ये जो होता है ये तुम सबको पता होगा, ये जब मैथ्स में तुमने 12th स्टैंडर्ड में लोगैरिथमिक फंक्शंस करे थे, एक्सपोनेंशियल एंड लोगैरिथमिक फंक्शंस, वहां पे ये प्रॉपर्टी पड़ी होगी log of 1 plus e raised to power x plus e raised to power 2x plus so on को we can write as minus log bracket में 1 minus e raised to power x. तो simply हम इस property का use यहाँ पर करेंगे. तो हमारे पास क्या हो गया, h cut omega d upon dx log of exponential x upon 2 क्या होगा, x upon 2. अगर तुमको already अच्छे से differentiation, एक्सपोनेंशियल फंक्शन और लॉगरिथमिक फंक्शन की प्रॉपर्टीज याद है तो ये डेरिवेशन बहुत सिंपल है. ये स्टेप सबको क्लियर हो जाएगा. इसके बाद हमने ये क्यों लिखा अगर डिफरेंशिएशन आती है, इसके बाद हमने ये वाला स्टेप क्यों लिखा और फिर ये स्टेप क्यों लिखा, ये भी क्लियर हो जाएगा अगर लॉगरिथमिक और एक्सपोनेंशियल फंक्शन अच्छे से आते हैं. तो हमारे पास लॉग ऑफ एक्सपोनेंशियल एक्स अपॉन टू होता है, इसकी वैल्यू को हमने सब्स्टिट्यूट कर दिया माइनस लॉग इनटू 1 माइनस e रेज़ टू पावर x. नाउ व्हाट वी हैव टू डू, वी हैव टू डिफरेंशिएट दिस ब्रैकेटेड टर्म h cut omega as it is. x upon 2 का डिफरेंशिएशन विद रिस्पेक्ट टू x क्या होगा, 1 upon 2 प्लस इसका डिफरेंशिएशन. इसका डिफरेंशिएशन क्या होगा, देखो लॉग का डिफरेंशिएशन क्या होगा, log का differentiation हो गया one, log x is 1 upon x, तो log 1 minus e raised to power x is 1 upon e raised minus e raised to power x. अब इसका differentiation होगा, 1 का differentiation तो 0 होगा, minus e raised to power x का differentiation क्या होगा, minus e raised to power x, minus minus plus हो गए, so we get e raised to power x upon 1 minus e raised to power x. तो नेक्स्ट इसको आई कैन राइट एज एच कट ओमेगा ब्रैकेट में 1 अपॉन 2 प्लस अगर मैं ई रेज टू पार माइनस एक्स से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दूं. यहाँ पे भी मैं लिख दूं ई रेज टू पार माइनस एक्स, यहाँ पे भी मैं लिख दूं ई रेज टू पार माइनस एक्स, ओनली इन द सेकेंड टर्म, सिर्फ सेकेंड टर्म के अंदर अगर मैं न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में e raised to power minus x से मल्टीप्लाई डिवाइड कर दूं तो इस सेकंड टर्म को आई कैन राइट एज 1 अपॉन e raised to power minus x minus 1. नाउ सब्स्टिट्यूट द वैल्यू ऑफ x विच वाज माइनस h cut omega अपॉन kbt. नाउ सब्स्टिट्यूट दिस वैल्यू हेयर, माइनस माइनस प्लस हो जाएंगे तो हमारे पास जो एवरेज एनर्जी आई वही h cut omega into 1 upon 2 plus
वन अपॉन ई रेस टू पावर एच कट ओमेगा अपॉन के बी टी माइनस वन. इफ आई टेक एच कट ओमेगा इन साइड दिस ब्रैकेटेड टर्म I'll get the average energy as half h cut omega plus h cut omega e raised to power h cut omega upon kbt minus 1. तो यहाँ हमने क्या देखा, यहाँ हमने देखा जो एनर्जी है वो टाइम डिपेंडेंट है. दिस एवरेज एनर्जी जो फर्स्ट टर्म है एवरेज एनर्जी की वो टाइम इंडिपेंडेंट है. जो सेकेंड टर्म है वो टाइम डिपेंडेंट है. और टाइम का कॉम्पोनेंट कहाँ पे, सॉरी इसको करेक्ट करो जो मैंने अभी बोला है, टाइम नहीं टेम्परेचर डिपेंडेंट. तो इसमें हमने क्या देखा, एवरेज एनर्जी जो है हमारी टेम्परेचर डिपेंडेंट है कैपिटल टी. जो फर्स्ट टर्म है एवरेज एनर्जी की हाफ एच कट ओमेगा वो टेम्परेचर इंडिपेंडेंट है. और जो सेकेंड टर्म है वो टेम्परेचर डिपेंडेंट है. और टेम्परेचर का कॉम्पोनेंट कहाँ पे आ रहा है, एक्सपोनेंशियल में आ रहा है. और वो एक्सपोनेंशियल कहाँ है, डिनोमिनेटर में है. इसका मतलब जैसे जैसे टेम्परेचर कम होगा जो हमारी एनर्जी है वो भी एक्सपोनेंशियली डिक्रीज होगी. तो दिस इज द टेम्परेचर डिपेंडेंट एनर्जी. अगर हमने एनर्जी को एन प्लस हाफ एच कट ओमेगा नहीं लिया होता, सिर्फ एन एच कट ओमेगा लिया होता जो प्लैंक्स लॉ ने दिया था सबसे शुरू में जब क्वांटम मैकेनिक्स आई थी, जो प्लैंक्स रेडिएशन लॉ था उसके अकॉर्डिंगली अगर हम एन एच कट ओमेगा लेते तो हमारी जो एवरेज एनर्जी थी वो क्या होती, वो होती सिंपली दिस सेकेंड टर्म एच कट ओमेगा अपॉन ई रेज टू पावर एच कट ओमेगा अपॉन के बी टी माइनस वन. ये जो फर्स्ट टेम्परेचर इंडिपेंडेंट टर्म आई है हाफ एच कट ओमेगा, ये आई है बिकॉज ऑफ दी जीरो पॉइंट एनर्जी कॉन्ट्रीब्यूशन टू दी एनर्जी. जो हमने हाफ एच कट ओमेगा का कॉन्ट्रीब्यूशन लिया था उसकी वजह से ये वाली टर्म आई है. तो जो एवरेज एनर्जी है वो एट टी इक्वल टू जीरो जीरो नहीं होगी, वो हाफ एच कट ओमेगा होगी. दैट मीन्स कि मिनिमम ग्राउंड स्टेट, मिनिमम एनर्जी स्टेट पर या ग्राउंड स्टेट पर स्टिल जो हमारे एटम्स हैं वो वाइब्रेट करेंगे, वो कांस्टेंट या स्टेशनरी उनका मोशन नहीं होगा. दे स्टिल हैव सम वाइब्रेशनल एनर्जी इवन एट एब्सोल्यूट जीरो. सो द फर्स्ट टर्म ऑफ राइट हैंड साइड ऑफ इक्वेशन 5.12, दिस हाफ एच कट ओमेगा, दिस इज द टेम्परेचर इंडिपेंडेंट टर्म, यहाँ कहीं कैपिटल टी का कॉम्पोनेंट नहीं है. एंड दिस इज नोन एज द जीरो पॉइंट एनर्जी ऑफ द ऑसिलेटर एट टी इक्वल टू जीरो. दस अकॉर्डिंग टू क्वांटम मैकेनिक्स द एटम्स जो है दे स्टिल हैव सम वाइब्रेशनल एनर्जी इवन एट एब्सोल्यूट जीरो, दैट मीन्स इवन एट टी इक्वल टू जीरो केल्विन. लेकिन ये जो टर्म है इसका कोई कॉन्ट्रीब्यूशन नहीं होगा हीट कैपेसिटी में. क्यों? बिकॉज बाय डेफिनेशन हीट कैपेसिटी क्या होती है, डेली अपॉन डेल्टी एट कॉन्स्टेंट वी. जब हम इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे विद रिस्पेक्ट टू टेम्परेचर तो फर्स्ट टर्म तो उसका डिफ्रेंशिएशन वैसे ही जीरो हो जाएगा बिकॉज दिस टर्म इज टेम्परेचर इंडिपेंडेंट. सो दिस फर्स्ट टर्म इज नॉट कॉन्ट्रीब्यूटिंग टू हीट कैपेसिटी बट स्टिल दिस टर्म इज इम्पॉर्टेंट. वाई दिस टर्म इज इम्पॉर्टेंट, दिस इज इम्पॉर्टेंट बिकॉज इट शोज दैट द atoms they still have vibrational energy even at t equal to 0 kelvin. theek hai, now ab hum agar is energies ko dekhe at low and high temperatures, high temperatures pe hum dekhenge ye average energy kya aati hai. theek hai, jab hum high temperature le rahe hai that means when kbt is very very greater than h cut omega, that means when h cut omega upon KBT, then H cut omega upon KBT is very very less than 1. ठीक है, मैं इस KBT को यहाँ अगर ले जाऊं denominator में तो ये हो जाएगा H cut omega upon KBT very very less than 1. So this is at high temperatures. You are talking about high temperature पर ये expression किस तरीके से behave करेगी. हाई टेम्परेचर पे जो हमारे डिनोमिनेटर है ई रेस्ट पर एच कट ओमेगा अपॉन के बी टी माइनस वन क्या होगा, ये जो एच कट ओमेगा अपॉन के बी टी है ये वेरी वेरी लेस देन वन है. तो इस एक्सपोनेंशियल को अगर मैं एक्सपैंड करती हूँ, ई रेस टू पावर एक्स क्या होता है, वन प्लस एक्स प्लस एक्स स्क्वायर अपॉन टू फैक्टोरियल प्लस एक्स क्यूब अपॉन थ्री फैक्टोरियल प्लस सो ऑन. तो ई रेस टू पावर एक्स, वेयर एक्स इज एच कट ओमेगा अपॉन के बी टी, सो आई कैन राइट एज वन प्लस एक्स.
वन प्लस एच कट ओमेगा अपॉन के बी टी प्लस वन अपॉन टू फैक्टोरियल एच कट ओमेगा अपॉन के बी टी का होल स्क्वायर प्लस सो ऑन एंड माइनस वन। ये टर्म जो है ऑलरेडी लेस देन वन है तो इसका स्क्वायर जो है वो और छोटा होगा, क्यूब और छोटा होगा, तो वी कैन नेग्लेक्ट दी हायर ऑर्डर टर्म एंड रिटेन ओनली अप टू दी सेकेंड टर्म। तो ये टर्म हमने नेग्लेक्ट कर दी, वन से माइनस वन कैंसल आउट हुआ और हमारे पास ये टर्म क्या आई, एच कट ओमेगा अपॉन के बी टी, सिंस वी हैव नेग्लेक्टेड दी हायर ऑर्डर टर्म्स फॉर हाई टेम्परेचर्स, सिंस फॉर हाई टेम्परेचर्स एच कट ओमेगा अपॉन के बी टी इज वेरी वेरी लेस देन वन। तो इस सिचुएशन में वॉट विल बी आर एवरेज एनर्जी, एवरेज एनर्जी जो है वो क्या होगी, ये एच कट ओमेगा है ठीक है, एच कट ओमेगा अपॉन ये जो हमारा डिनोमिनेटर है ये भी एच कट ओमेगा अपॉन के बी टी हो गया, एच कट ओमेगा अपॉन के बी टी, एच कट ओमेगा कैंसल आउट हुए तो एवरेज एनर्जी जो है वो बन गई हमारी के बी टी। इसका मतलब जब हमारा हाई टेम्परेचर होगा उस केस में एवरेज एनर्जी जो है यूजिंग प्लैंक्स आइंस्टीन डिस्ट्रीब्यूशन लॉ, प्लैंक्स आइंस्टीन क्यों लिया है क्योंकि हम एनर्जी को एवरेज एनर्जी को 5.13 ले रहे हैं, 5.12 के लिए नहीं देख रहे अभी हम, 5.12 के लिए हम अभी देखेंगे, अभी हम 5.13 के लिए देख रहे हैं। अगर हम प्लैंक्स एनर्जी ले रहे हैं इज इक्वल टू एन एच के टोमेगा ले रहे हैं, एन प्लस हाफ एच के टोमेगा नहीं ले रहे, तो एट हाई टेम्परेचर्स एवरेज एनर्जी के बी टी हो जाती है जो हमारी क्लासिकल ड्यूलॉन्ग पैटिट लॉ से आई थी। ड्यूलॉन्ग पैटिट लॉ से भी जो एनर्जी थी एक हार्मोनिक ऑसिलेटर की वो हमारी के बी टी आई थी। तो हाई टेम्परेचर पे जो आइंस्टीन थ्योरी है इट बिकम्स द ड्यूलॉन्ग पैटिट थ्योरी। तो इससे हमने क्या देखा, ये जो आइंस्टीन थ्योरी है इट एग्रीज विद द एवरेज एनर्जी के बी टी ऑब्टेन्ड क्लासिकली एट हायर टेम्परेचर्स। ये हाई टेम्परेचर्स पे स्पेसिफिक हीट जो है वो कॉन्स्टेंट हो गई, मतलब हाई टेम्परेचर पे तो इस तरीके से ही आएगा विच इज इक्वल टू 3R। अब हमें लो टेम्परेचर्स पे देखना है। नाउ व्हाट हैपेंस एट लो टेम्परेचर, लो टेम्परेचर का मतलब है के बी टी इज वेरी वेरी लेस देन एच कट ओमेगा, सो ई रेस्ट टू पावर एच कट ओमेगा अपॉन के बी टी इज वेरी वेरी ग्रेटर देन वन, तो वी कैन नेग्लेक्ट वन इन कंपैरिजन टू दिस एक्सपोनेंशियल इन द डिनोमिनेटर। एक्सपोनेंशियल टर्म इतनी बड़ी है कि हम वन को नेग्लेक्ट कर सकते हैं इसके कंपैरिजन में, तो हमारी एवरेज एनर्जी हो गई एच कट ओमेगा ई रेस्ट टू पावर एच कट ओमेगा अपॉन के बी टी, ये हमारा जो है ऊपर चला गया, तो यहाँ पे हमारा सॉरी ये माइनस आएगा, सब करेक्ट कर लो। ये एवरेज एनर्जी क्या होगी एट लो टेम्परेचर, एच कट ओमेगा अपॉन ई रेस टू पावर एच कट ओमेगा अपॉन के बी टी, माइनस वन को हमने नेग्लेक्ट कर दिया सिंस एक्सपोनेंशियल इज वेरी लार्ज। इस एक्सपोनेंशियल को जब मैं न्यूमरेटर में लेके जाऊंगी ये बन जाएगा एच कट ओमेगा इंटू ई रेस टू पावर माइनस एच कट ओमेगा अपॉन के बी टी। इसका मतलब है एस टी टेंड्स टू जीरो, जब टी जीरो की तरफ जाएगा तो हमारी जो एनर्जी है वो भी जीरो की तरफ जाएगी। इसका मतलब टी अगर जीरो की तरफ जाएगा तो एनर्जी भी जीरो की तरफ जाएगी, विच इज ट्रू एक्सपेरिमेंटली। एक्सपेरिमेंटली हमने देखा है कि हाई टेम्परेचर्स पे तो स्पेसिफिक हीट नियरली 3R होती है, पर जैसे जैसे हम टेम्परेचर को डिक्रीज करते हैं जो हमारी एनर्जी है वो कांस्टेंट नहीं रहती, इट आल्सो डिक्रीजेस विद डिक्रीज इन टेम्परेचर, जो ड्यूलॉन्ग पैटिट लॉ एक्सप्लेन नहीं कर पाया था। पर आइंस्टीन थ्योरी में हमने देखा हाई टेम्परेचर्स पे तो इट एग्रीज विद द क्लासिकल एवरेज एनर्जी के बी टी, बट लो टेम्परेचर्स पे दिस एवरेज एनर्जी बिकम्स टेम्परेचर डिपेंडेंट एंड इट गोज टू जीरो एस टी टेंड्स टू जीरो, ठीक है। नाउ एज बिफोर, नाउ अब हम आ जाते हैं अपनी जर्नल एक्सप्रेशन पे। ये हमारी जर्नल एक्सप्रेशन आई एनर्जी एक हार्मोनिक ऑसिलेटर की। अब हम टोटल इंटरनल एनर्जी लेंगे फॉर 3N वन डायमेंशनल हार्मोनिक ऑसिलेटर्स, सो मल्टीप्लाई दिस एक्सप्रेशन बाय 3N, तो ये हो गया 3N हाफ एच कट ओमेगा प्लस 3N एच कट ओमेगा अपॉन ई रेस टू पावर एच कट ओमेगा अपॉन के बी टी माइनस वन, यहाँ पे इक्वल टू का साइन आएगा। सो दिस इज द टोटल इंटरनल एनर्जी ऑफ द क्रिस्टल और द सॉलिड। Now we have to find the heat capacity. This is the formula, del E upon del T at constant volume. ठीक है? Now इसका differentiation zero होगा क्योंकि यहाँ पे T का component नहीं है, इसका differentiation होगा
3n h cut omega as it is रहेगा, इसका differentiation क्या होगा देखो, e raised to power h cut omega upon kbt minus 1, ये denominator में है, इसका differentiation क्या होगा, इसका differentiation मैं यहां कर देती हूँ, minus 1 upon e raised to power h cut omega upon kbt minus 1 whole square, ठीक है, फिर हम इसका डिफरेंसिएशन करेंगे, इसका डिफरेंसिएशन क्या होगा, एच कट ओमेगा अपॉन के बी टी का डिफरेंसिएशन क्या होगा, माइनस वन अपॉन टी स्क्वायर ई रेस टू पार एच कट ओमेगा अपॉन के बी टी। आई होप ये सबको क्लियर है, माइनस वन का डिफरेंशिएशन जीरो होगा। अब ये जो माइनस माइनस है ये प्लस हो गए, हमारे पास क्या रहा, थ्री एन एच कट ओमेगा, ये तो एज इट इज रहेगा, ये थ्री एन है, एच कट ओमेगा को भी मैं बताती हूँ हमने कैसे लिखा, ये जो डिनोमिनेटर है ये हमारा ये रहा, ई रेस टू पर एच कट ओमेगा अपॉन के बी टी हमारा ये रहा, हमारे पास क्या है एच कट ओमेगा अपॉन के बी इंटू टी स्क्वायर, ठीक है, ये हमारे पास बचा और ये बचा एच कट ओमेगा, ठीक है, हमारे पास बचा एच कट ओमेगा इंटू एच कट ओमेगा अपॉन के बी टी स्क्वायर, ठीक है। अब मैं इसको अगर के बी से मल्टीप्लाई डिवाइड कर दूं, के बी इज द बोल्ट्जमैन कांस्टेंट, तो मेरे पास किस किस चीज का स्क्वायर रहा, एच कट का, ओमेगा का, के बी का और टी का, वो टर्म हमारी ये रही, एच कट ओमेगा अपॉन के बी टी का होल स्क्वायर, और ये जो के बी हमारा बचा वो के बी हमारा ये रहा। सो दिस इज द डिफरेंशिएशन ऑफ एनर्जी विद रिस्पेक्ट टू टेम्परेचर टी विच गिव्स द हीट कैपेसिटी सी वी विच इज इक्वल टू 3n के बी इंटू एच कट ओमेगा अपॉन के बी टी होल स्क्वायर इंटू ई रेस टू पार एच कट ओमेगा अपॉन के बी टी डिवाइडेड बाई ई रेस टू पार एच कट ओमेगा अपॉन के बी टी माइनस वन होल स्क्वायर। सो दिस इज द फाइनल एक्सप्रेशन ऑफ द हीट कैपेसिटी ऑफ द सॉलिड्स। नाउ इसके बाद एक टर्म और इंट्रोड्यूस होती है थीटा ई विच इज कॉल्ड द आइंस्टीन टेम्परेचर। देखो डेरिवेशन थोड़ा सा लेंदी है, इसके बाद जो नेक्स्ट डेरिवेशन है लास्ट डेरिवेशन डी बाय थ्योरी वो तो और लेंदी है, पर लेकिन सिंपल है, अगर डिफ्रेंसिएशन आती है, थोड़ी फिजिक्स क्लियर है, लोगैरिथमिक फंक्शन आते हैं, एक्सपोनेंशियल फंक्शन आते हैं, तो ये डेरिवेशन इतना डिफिकल्ट नहीं है। और ये जो इक्वेशन है इस इक्वेशन को याद रखना न्यूमेरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से, एच कट ओमेगा जैसे के बी टी के इक्वल होता है ना, तो उसी तरीके से डायमेंशनली करेक्ट करने के लिए वी कैन राइट एज एच कट ओमेगा इज इक्वल टू के बी थीटा ई। इस फॉर्मूले को याद रखना है, न्यूमेरिकल में आ जाता है कि ओमेगा निकालो और तुम्हें थीटा आइंस्टीन टेम्परेचर गिवन होगा, एच कट कॉन्स्टेंट है एच अपॉन टू पाई, के बी कॉन्स्टेंट है बोल्ट्जमैन कॉन्स्टेंट, थीटा ई गिवन होगा, यू हैव टू फाइंड ओमेगा, या ओमेगा निकालना होगा या न्यू निकालना होगा। तो ओमेगा क्या होता है, टू पाई न्यू होता है, तो हम निकाल सकते हैं, तो इस एक्सप्रेशन को याद रखना है न्यूमेरिकल्स के लिए। अब क्या करेंगे, इस एक्सप्रेशन में एच कट ओमेगा इज इक्वल टू के बी थीटा ई हम सब्सटीट्यूट करेंगे, तो सी वी हमारा हो गया थ्री एन इंटू के बी, एच कट ओमेगा को हमने सब्सटीट्यूट किया के बी इंटू थीटा ई, के बी कैंसल आउट हुआ और हमारा ये हो गया थीटा ई अपॉन टी का होल स्क्वायर ई रेस टू पार थीटा ई अपॉन टी, के बी कैंसल आउट होगा डिवाइडेड बाय ई रेस टू पार थीटा ई अपॉन टी माइनस वन होल स्क्वायर। सो दिस इज द फाइनल एक्सप्रेशन ऑफ द हीट कैपेसिटी ऑफ सॉलिड इन टर्म्स ऑफ आइंस्टीन टेम्परेचर थीटा ई। ये जो टेम्परेचर है ये आइंस्टीन ने दिया था, इसलिए बस इसका नाम आइंस्टीन टेम्परेचर हो गया है, एंड दिस इज डिनोटेड बाय थीटा ई। तो हमारे पास स्पेसिफिक हीट आ गया, अब हम इसको प्लॉट करेंगे और देखेंगे कि एक्सपेरिमेंटल कर्व से ये कितना मैच कर रहा है और कितना डिसएग्री कर रहा है, कितना एग्री कर रहा है, ठीक है। तो इसके लिए हमने एक ग्राफ प्लॉट किया स्पेसिफिक हीट और टी अपॉन थीटा ई के बीच में। ये जो डॉट्स हैं, जो सर्कल्स गिवन है, दे आर रिप्रेजेंटिंग, दिस इज रिप्रेजेंटिंग द एक्सपेरिमेंटल कर्व, ठीक है, और ये जो बोल्ड लाइन है दिस इज रिप्रेजेंटिंग द थ्योरेटिकल कर्व।
तो यहाँ पर क्या देखा गया कि हाई टेम्परेचर्स पे स्पेसिफिक हीट जो है वो कांस्टेंट है, नियरली इक्वल टू 3R है, बट जैसे जैसे हम T टेंड्स टू जीरो है, टेम्परेचर जो है इट इज ऑल्सो टेंडिंग टू जीरो, इट इज डिक्रीजिंग, सॉरी टेम्परेचर नहीं, जो हीट कैपेसिटी है इट इज ऑल्सो टेंडिंग टू जीरो एज T टेंड्स टू जीरो, एंड दिस डिक्रीज इज द एक्सपोनेंशियल डिक्रीज, जो थोड़ा सा डिसएग्री कर रहा है एक्सपेरिमेंटल कर्व से. डिक्रीज तो हो रहा है विद टेम्परेचर, बट जैसे एक्सपेरिमेंटली डिक्रीज हो रहा है ऐसे डिट्टो डिक्रीज नहीं हो रहा. ठीक है, तो इसमें हमने क्या देखा, ये जो कर्व ड्रॉ किया गया दिस इज फॉर डायमंड, डायमंड के लिए ड्रॉ किया गया. डायमंड इंसुलेटर है और हमें पता है इंसुलेटर की जो हीट कैपेसिटी होती है वो ओबे करती है टी क्यूब लॉ एट लो टेम्परेचर. और यहाँ पर क्या आ रहा है, यहाँ पे एक्सपोनेंशियली बिहेव कर रहा है टेम्परेचर के साथ, तो डिसएग्रीमेंट तो होगा. तो इस फिगर में हमने क्या देखा, जो थियोरेटिकल वैल्यूज है सीवी की, इट एग्रीज फेयरली वेल विद द एक्सपेरिमेंटल वैल्यूज ओवर अ वाइड रेंज ऑफ टेम्परेचर इन विच हीट कैपेसिटी वेरीज एप्रिशिएबली विद टेम्परेचर. फिगर जो है इट शोज द एग्रीमेंट ऑफ द एक्सपेरिमेंटल वैल्यूज ऑफ द हीट कैपेसिटी फॉर डायमंड विद वैल्यूज कैलकुलेटेड ऑन द आइंस्टीन मॉडल यूजिंग, जो ये प्लॉट किया गया है थियोरेटिकल कर्व, इसमें जो आइंस्टीन टेम्परेचर है उसको लिया गया है 1320 केल्विन. ठीक है, ये जो टेम्परेचर है थीटा ही, ये एडजस्टेबल पैरामीटर है, ये हमने बेस्ट फिट करने के लिए एक्सपेरिमेंटल कर्व के साथ इसको लेट किया है एज 1320 केल्विन. ठीक है, फिर यहाँ पर हम क्या देखते हैं कि जब टेम्परेचर हाई है देन इट agrees well with the experimental curve, पर जैसे जैसे temperature tends to zero हो जाता है ये थोड़ा सा deviate हो रहा है from the experimental curve. Decrease तो हो रहा है, डिबाए से तो better है ये law. ये temperature decrease के साथ साथ heat capacity का decrease बता रहा है. Dulong तो constant बता रहा था, ये decrease तो बता रहा है, but still वो experimental data से exactly match नहीं कर रहा. अब ये जो discrepancy है वो हम यहाँ देखेंगे. जब टेम्परेचर हमारा हाई है दैट मीन्स व्हेन टी अपॉन थीटा इज वेरी वेरी ग्रेटर देन वन, और वी कैन से टी इज वेरी वेरी ग्रेटर देन थीटा ई, तो हमारा ये जो डिनोमिनेटर है सीवी में ई रेज टू पर थीटा ई अपॉन टी, इसको वी कैन राइट एज टी इज वेरी वेरी ग्रेटर देन थीटा ई, दैट मीन्स थीटा ई अपॉन टी इज वेरी वेरी लेस देन वन. तो इस एक्सपोनेंशियल को हम एक्सपैंड कर सकते हैं and we can neglect the higher order term. तो ये हमारा हो गया 1 plus theta e upon t, minus 1 से 1 cancel out हुआ and we get theta e upon t का whole square, because denominator में square है. तो हमारे पास cv हो गया 3n kb, इसमें substitute करेंगे 3n kb theta e upon t का whole square, e raised to power theta e upon t को I can write as 1 plus theta e upon t डिवाइडेड बाय डिनोमिनेटर में थीटा ई अपॉन टी का होल स्क्वायर. ये दोनों हो गए हमारे कैंसल आउट. एक्सपोनेंशियल को हमने बस एक्सपैंड किया है, फॉर्मूला लगाया है एक्सपेंशन ऑफ एक्सपोनेंशियल ई रेज टू पावर एक्स इज 1 प्लस एक्स प्लस एक्स स्क्वायर अपॉन 2 फैक्टोरियल प्लस एक्स क्यूब अपॉन 3 फैक्टोरियल एंड सो ऑन. और हमने सिर्फ रिटेन किया है अपने आप को सेकेंड टर्म तक, सिर्फ फर्स्ट ऑर्डर टर्म तक. हायर ऑर्डर टर्म्स को हमने नेग्लेक्ट किया है फॉर हायर टेम्परेचर, since for higher temperatures theta e upon t is very very less than 1. So हमारे पास जो cv आया वो आया 3n kb into 1 plus theta e upon t. Now at very high temperature when t tends to infinity, theta e upon infinity क्या होगा, tends to 0. So cv हमारा हो गया 3n kb, n kb is r, so cv is equal to 3r. So यहाँ पे हमने क्या देखा, in the high temperature limit, that means when T tends to infinity, जो हमारी specific heat है, it follows the Dulong-Petit law, which is equal to 3R. That means heat capacity जो है, it approaches the classical value 3R, which is the Dulong-Petit law in the high temperature limit. ठीक है, जैसे जैसे temperature कम होगा, ये value जो है constant नहीं रहेगी. तो Dulong-Petit law जो है इट इज ओनली वैलिड एट वेरी हाई टेम्परेचर व्हेन टी टेंड्स टू इंफिनिटी.
इतने हाई टेम्परेचर पे जो क्वांटम कॉन्सेप्ट है इट बिकम्स इररिलेवेंट एट सच हाई टेम्परेचर्स, जो क्लासिकल कॉन्सेप्ट है इट बिकम्स प्रोमिनेंट और क्वांटम कॉन्सेप्ट जो है इट बिकम्स इररिलेवेंट। क्वांटम कॉन्सेप्ट जो है उसकी इंपॉर्टेंस आती है एट लो टेम्परेचर्स, क्योंकि क्लासिकली हम हाई टेम्परेचर्स पे तो स्पेसिफिक हीट या हीट कैपेसिटी को एक्सप्लेन कर पा रहे हैं विद द एक्सपेरिमेंटल डेटा, बट एट लो टेम्परेचर्स हम उसको एग्री नहीं करवा पा रहे विद एक्सपेरिमेंटल डेटा। तो जब हमारा टेम्परेचर कम होगा दैट मीन्स व्हेन टी इज वेरी वेरी लेस देन थीटा ई, तो हमारा दैट मीन्स व्हेन टी टेंड्स टू जीरो, टी इज वेरी लो, व्हेन टी टेंड्स टू जीरो देन थीटा ई अपॉन टी जो है इट टेंड्स टू इंफिनिटी। तो e raised to power theta e upon t क्या होगा, बहुत ज्यादा हो जाएगा। सो वी कैन नेग्लेक्ट वन इन कंपेरिजन टू दिस एक्सपोनेंशियल, तो डिनोमिनेटर हो गया e raised to power theta e upon t का होल स्क्वायर। तो cv क्या हो गया, 3nkb e raised to power theta e upon t into theta e upon t का होल स्क्वायर। यहाँ बस डिनोमिनेटर में चेंज आया, डिनोमिनेटर में जो है हमने वन को नेग्लेक्ट कर दिया इन कंपेरिजन टू एक्सपोनेंशियल, सिंस एट लो टेम्परेचर दिस एक्सपोनेंशियल वैल्यू बिकम्स वेरी लार्ज। तो cv हमारा हो गया 3nkb into theta e upon t होल स्क्वायर into e raised to power minus theta e upon t। इसका मतलब आइंस्टीन थ्योरी क्या कहती है, इन द लो टेम्परेचर लिमिट जो हीट कैपेसिटी है इट इज प्रोपोर्शनल टू द एक्सपोनेंशियल फैक्टर ई रेज टू पावर माइनस थीटा ई अपॉन टी एंड इट अप्रोचेस जीरो एस टी अप्रोचेस जीरो। सीवी जो है इट टेंड्स टू जीरो व्हेन टी टेंड्स टू जीरो, ये एक्सप्लेन कर पाया। तो आइंस्टीन जो है वो टेम्परेचर डिक्रीज को एक्सप्लेन कर पाया, बट ये जो टेम्परेचर डिक्रीज है हीट कैपेसिटी का ये एक्सपेरिमेंटल डेटा से एग्जैक्टली मैच नहीं कर रहा, एक्सपेरिमेंटल कर्व से मैच नहीं कर रहा ये थ्योरेटिकल आइंस्टीन कर्व। ठीक है, तो ये क्या कहता है हमारा, ऑल्दो द फैक्ट दैट स्पेसिफिक हीट डिक्रीजेस विद द डिक्रीज इन टेम्परेचर बट द मैनर इन विच इट अप्रोचेस जीरो इट डज नॉट एग्री विद द एक्सपेरिमेंटल डेटा। एक्सपेरिमेंटली ये फाइंड किया गया कि हीट कैपेसिटी जो है इट वेरीज एज टी क्यूब फॉर मोस्ट ऑफ द सॉलिड्स फ्रॉम द फिगर 5.3। दिस फिगर ये जो हमने प्लॉट किया है, फ्रॉम द फिगर 5.3 इट इज सीन दैट आइंस्टीन कर्व जो है इट फिट्स द एक्सपेरिमेंटली ऑब्जर्व्ड वैल्यूज fairly well at all temperatures except at very low temperatures where it falls more rapidly than it should and it is deviating from the experimental behavior which is a T cube behavior of heat capacity in this range of temperature. ठीक है, so this is basically the drawback of Einstein theory or you can say the failure of Einstein theory. यहाँ पर तो धीरे धीरे जाके तो आगे जाके 3R हो जाएगा जो ड्यूलॉन्ग पेटिट लॉ है कि एट हाई टेम्परेचर स्पेसिफिक हीट जो है कांस्टेंट हो जाती है इक्वल टू 3R और ये एक्सपेरिमेंटल डेटा से भी मैच कर रही है। फिर जैसे जैसे टेम्परेचर कम हो रहा है आइंस्टीन ने बताया कि कांस्टेंट नहीं होगी हीट कैपेसिटी, टेम्परेचर के साथ डिक्रीज होगी, तो यहाँ पे जो है इट इज फेयरली मैचिंग विद द एक्सपेरिमेंटल कर्व, पर जैसे जैसे टी टेंड्स टू जीरो हो रहा है ये जो डिस्क्रिपेंसी है फ्रॉम द एक्सपेरिमेंटल डेटा ये बढ़ रहा है। एक्सपेरिमेंटल हीट कैपेसिटी जो है इतनी जल्दी जल्दी डिक्रीज नहीं हो रही जितना जल्दी ये डिक्रीज हो रहा है। देखो यहाँ पे ये वैल्यू है, यहाँ पर इसकी ये वैल्यू है। ठीक है, तो ये ज्यादा जल्दी डिक्रीज हो रहा है। एक्चुअली में जो एक्सपेरिमेंटल बिहेवियर है वो टी क्यूब बिहेवियर है, स्पेसिफिक हीट जो है इट शुड बी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टी क्यूब, बट आइंस्टीन ने बताया जो स्पेसिफिक हीट है इट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू ई रेज टू पावर माइनस theta e upon t. This is decreasing exponentially. This is not decreasing as t cube law. ठीक है, तो यहाँ पर जो है आइंस्टीन थ्योरी जो है इट फेल्स। ठीक है, तो दिस इज इसमें यही दे रखा है नेक्स्ट फेलियर और क्रिटिसिज्म ऑफ आइंस्टीन थ्योरी। ऑब्वियसली द आइंस्टीन थ्योरी जो है इट प्रोवाइड्स अ बेटर एक्सप्लेनेशन ऑफ द वेरिएशन ऑफ स्पेसिफिक हीट विद टेम्परेचर देन दैट गिवन बाय द क्लासिकल थ्योरी over most of the temperature range.
मोस्ट ऑफ द टेम्परेचर रेंज में जो आइंस्टीन थ्योरी है, क्लासिकल थ्योरी ड्यूलॉन्ग पेटिट थ्योरी से, तो इसका एक्सप्लेनेशन बेटर था स्पेसिफिक हीट का जो है टेम्परेचर के साथ ये वेरिएशन बता पा रहा है, बट स्टिल जो है इट फेल्स ऑन सम ऑफ द फॉलोइंग काउंट्स। पहला फेल क्या है, इट एक्सप्लेन्स द स्पेसिफिक हीट कर्व अप टू सर्टेन पॉइंट बट फेल्स कंप्लीटली एट एक्सट्रीमली लो टेम्परेचर्स। एट एक्सट्रीमली लो टेम्परेचर्स जो है ये फेल हो जाता है, ठीक है। और ये फेल क्यों हो रहा है, हम जब भी कोई डेरिवेशन कर रहे हैं, डूलोंग का डेरिवेशन किया कुछ अजम्पशंस लिए, आइंस्टीन का डेरिवेशन किया कुछ अजम्पशंस लिए, वो हमने जो ये सॉलिड है, जो हमारा क्रिस्टल है, इसका जो हमने मॉडल लिया उसको हमने ओवर सिंप्लीफाई कर दिया। द रीजन फॉर दिस डिस्क्रिपेंसी बिटवीन थ्योरी एंड द लो टेम्परेचर एक्सपेरिमेंटल वैल्यूज इज बिकॉज ऑफ द ओवर सिंप्लीफाइड मॉडल कंसीडर्ड बाय द आइंस्टीन। आइंस्टीन ने जो ये डेरिवेशन किया उसके लिए जो उसने अजम्पशंस लिए वो थोड़े ज्यादा सिंप्लीफाई कर दिए, इस वजह से जो हमारा थ्योरेटिकल डेटा है वो एक्सपेरिमेंटल डेटा से नहीं मैच कर रहा एट एक्सट्रीमली लो टेम्परेचर्स। तो इसके बाद इस फेलियर को ओवरकम करने के लिए फाइनली जो थ्योरी आई वो थी डीबाय मॉडल ऑफ स्पेसिफिक हीट ऑफ सॉलिड्स। जो डीबाय मॉडल था वो फाइनल मॉडल है विच ब्यूटिफुली एक्सप्लेन्स द एक्सपेरिमेंटल वैल्यूज कि हाउ द थ्योरी डीबाय थ्योरी इज एग्जैक्टली मैचिंग विद द एक्सपेरिमेंटल डेटा बोथ एट हाई एज वेल एज लो टेम्परेचर्स। डीबाय ने क्या किया, इस ओवर सिंप्लीफाइड मॉडल को थोड़ा और कॉम्प्लिकेट किया। क्या ओवर सिंप्लीफिकेशन थी जिसको उसने कॉम्प्लिकेट किया, ड्यूलोंग ने भी यही लिया था, आइंस्टीन ने भी यही लिया था कि जो एटम्स हैं दे आर वाइब्रेटिंग इंडिपेंडेंटली। डीबाय ने क्या बोला कि हर एक क्रिस्टल के अंदर बहुत सारे एटम्स प्रेजेंट है और ये एटम्स वाइब्रेट कर रहे हैं सिंपल हार्मोनिकली बट दे आर नॉट वाइब्रेटिंग इंडिपेंडेंटली। एक का वाइब्रेशन दूसरे के वाइब्रेशन को इफेक्ट करेगा, ना तो ये इंडिपेंडेंटली वाइब्रेट कर रहे हैं और ना ही सेम फ्रिक्वेंसी से वाइब्रेट कर रहे हैं। आइंस्टीन ने लिया था ये सेम फ्रिक्वेंसी न्यू से वाइब्रेट कर रहे हैं, तो ये अजम्पशन जो है ये डीबाय ने तोड़ा था। क्यों ये डिस्क्रिपेंसी आई, द अजम्पशन दैट ऑल द एटॉमिक ऑसिलेटर्स वाइब्रेट इंडिपेंडेंटली with the same frequency did not correspond to actual facts. Actually, जो हमारा vibration है particular atom का वो इतना simplified नहीं है, वो complex है। Atoms जो है they are not vibrating independently. ये जो oscillations है atoms के they are coupled oscillations, not the independent oscillations. And these oscillations are not at the single vibrational frequency nu. They are at a range of possible values of the vibrational frequency. ठीक है, तो जो डीबाय थ्योरी थी उसने इसको कंसीडर किया था कि जो ऑसिलेशंस है वो इंडिपेंडेंट नहीं है, कपल्ड ऑसिलेशंस है, और जो फ्रिक्वेंसी है वो सिंगल फ्रिक्वेंसी न्यू या ओमेगा नहीं है, वो रेंज ऑफ पॉसिबल वैल्यूज ऑफ वाइब्रेशनल फ्रिक्वेंसी है। ठीक है, नेक्स्ट जो हमने ये थीटा ई जो हमने ये एक्सपेरिमेंटल और थ्योरेटिकल कर्व को मैच किया था फिगर 5.3 पे, वहां थीटा ई को लिया था 1320 केल्विन। ये जो न्यू और थीटा ई की वैल्यूज है इनको एम्पिरिकली ऑब्टेन किया गया था, ये कोई भी वेरिफाइड डेटा नहीं था। एम्पिरिकली मतलब ये हमने कोई डेटा वेरीफाइड डेटा में से उठाकर ये वैल्यूज नहीं यूज करी, ये हमने सिंपली ऐसे ही एक्सपीरियंस के साथ या वो डिस्क्रिपेंसी को रिमूव करने के लिए एक्सपेरिमेंटल डेटा के साथ थ्योरेटिकल कर्व को फिट करने के लिए हमने ये वैल्यूज जो है कंसीडर करी थी। दीज आर नॉट दी वेरीफाइड वैल्यूज, दीज आर जस्ट दी इम्पीरिकल वैल्यूज विच आर कंसीडर्ड ओनली विद एक्सपीरियंस। तो ये जो डिस्क्रिपेंसी है बिटवीन थ्योरी एंड लो टेम्परेचर एक्सपेरिमेंटल वैल्यूज उसको फाइनली रिमूव किया गया डीबाय ने इन 1912। तो नेक्स्ट क्लास में वील स्टडी द लास्ट टॉपिक ऑफ सॉलिड स्टेट फिजिक्स विच इज द डीबाय मॉडल ऑफ स्पेसिफिक हीट ऑफ सॉलिड्स।
This is the last topic that is left in solid state physics. This we'll do in the next lecture.